अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज सिविल डीसी का रेट यहाँ पर चेक करेंगे और आपके साथ डिज़ाइन 2026 की आपके साथ शेयर करते हैं। आइए हमारे साथ रहिए। जी जनाब, इनकी गारंटी शंटी ज़रा देखिए और प्राइस ज़रा आपके साथ ज़रा शेयर करते हैं। 2600 और यहाँ पर दो मोटी मोटी प्राइस आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप आना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा मार्केट दमाम शहर के अंदर आप आ सकते हैं और यहाँ से ख़रीद सकते हैं। चलिए ज़रा आगे देखते हैं। माशाल्लाह जी, ये देखिए जी, सिविल डीसी हैं जी टोटल यहाँ पर। माशाल्लाह आर्ट कूल ड्यूल कूल यहाँ पर एक ग्री। माशाल्लाह जी ज़बरदस्त। यहाँ की टोटल सिबिलिटी सी जर्नल के बॉस हाई सीन्स मुख्तलिफ कंपनी के यहाँ पर मौजूद हैं। पैनासोनिक, TCL, जामिल, कम्फर्ट। माशाल्लाह ज़बरदस्त जनाब। तो ये है जनाब, सारे के सारे इसी लगे हुए यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्केट के अंदर जो आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर इस वक्त आज मौजूद हैं हम एक्स्ट्रा मार्केट दमाम शहर के अंदर। तो माशाल्लाह ये देखें जी, बड़े बड़े जी कूलर। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं फ्रिज भी आ जाती हैं यहाँ पर। देख सी जो मुख्तलिफ कंपनीज़ की हाईसीन्स, पैनासोनिक, मुख्तलिफ कंपनियों की यहाँ पर मौजूद हैं। ये देखें क्या बात है, ज़बरदस्त माशाल्लाह। इस तरफ देखें, जो विंडो एसी आप देखना चाहते हैं तो ये भी आप देख सकते हैं। नए विंडो एसी की प्राइस क्या है यहाँ पर देखें, 1150। और यहाँ पर है जनाब 1649 और यहाँ पर 1279 और 1397 और 1150 और यहाँ पर 1200 रियाल और यहाँ पर देखें जी 1200 रियाल और उसके बाद 1269। यहाँ पर आप देख सकते हैं जनाब, इसकी है जी प्राइस 1200 रियाल। तो ये है जी प्राइस आज 2026 जनवरी के महीने में एक्स्ट्रा मार्केट के अंदर। चले खैर दोस्तों, आज छोटी सी वीडियो अरब इन्फो पर आपके साथ शेयर कर रहे थे। उम्मीद करता हूँ हमारी आज की छोटी सी वीडियो ब्लॉग मार्केट आपको अच्छा लगा होगा। अगर मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मोटा सा आपके साथ शेयर करते हैं यहाँ पर इनके फ्रीज़र के प्राइस आपके साथ शेयर करते हैं। ज़रा लुक भी आपको दिखाई देता हूँ यार। मेरा तो ख्याल था कि यहाँ पर वीडियो एंड करते हैं, लेकिन चलें आपके साथ एक बार शेयर की जाती है। यहाँ पर ये फ्रीज़र माशाल्लाह जी, यहाँ पर ये वाली ये अंदर से लुक है जी, ये देखिए। इसकी प्राइस है 3900 रियाल। यहाँ पर है जी 3100 रियाल। ये देखें यहाँ पर काफ़ी महंगे हैं जनाब यहाँ पर। चले खैर, आज आपके साथ फ्रिज और सिविल डीसी की प्राइस शेयर की जा रही थी। एक अगले वीडियो में आपके साथ हाज़िर होते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।